तो गाइस ये हमारे पास खड़ी है स्टैंडर्ड 350 सीसी की है, जो कि ये आप देख सकते हो जो पीछे से आवाज़ चू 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 की आती है, जो कि किसी ब्रेकर में किसी गड्ढे में। तो इसके लिए हमने क्या खोला है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस उसके लिए मैंने खोल लिया है इसका सिंगारम। सिंगारम में क्या दिक्कत है, इसकी जो ये रॉड होती है ये पूरी तरीके से जाम हो गई है। तो मैं आपको ये निकाल के दिखा देता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या खराब हो जाता है। जो ये बुश होते हैं इन रॉड के अंदर जाम हो जाती है, जिससे कि आप कितना भी ग्रीस लगा लेना एक्सेल में या कितना भी कुछ लगा लेना, लेकिन ये सही नहीं होगी। तो मैं इसको पहले साफ़ करता हूँ, उसके बाद निकालता हूँ। तो गाइस कम से कम 20 मिनट हो चुके हैं इसे चोट मारते मारते ये नहीं निकल रहा है, क्योंकि इसके अंदर ये पूरा जाम हो गया है। दूसरी साइड से भी दिखाई ये चीज़ देख सकते हो कितना ज़्यादा जाम हो चुका है ये। तो इसको मैं अब किसी तरीके से क्या करूँगा, इसको जो वाइट वाला पार्ट है ये इसका जिसे बुश बोलते हैं, इसे काटूंगा पहले, इसे निकाल के फिर आपको दिखाता हूँ। तो गाइस ये देख सकते हो आप कितना ज़्यादा अंदर से जाम है, ये देख लेना कि बहुत ज़्यादा दिक्कत है। तो मैं ये दिखा दूंगा आपको पूरा निकाल। ये चीज़ चेक कर सकते हो कितना ज़्यादा जंग ने पकड़ लिया है इसे बहुत बुरी तरीके से। और यहाँ से भी आप चेक कर सकते हो पूरा 1 घंटा से ज़्यादा हो गया है और ये निकल के राजी नहीं है। तो मैं इसे निकाल लूँगा आज। गाइस ये आप चेक करो कि ये ऐसे तो निकल नहीं रहा था, तो मैंने इसमें आग लगा दी है जिससे कि सही तरीके से निकल जाएगा। तो ये चेक कर सकते हो पूरे में मैंने आग लगा दी है। जो इसका प्लास्टिक का पार्ट होता है आपको दिख रहा होगा हल्का हल्का वाइट सा, तो ये नीचे से भी आग लगा दी। तो देख सकते हो नीचे से दिखाता हूँ पेट्रोल डाल के, ठीक है। लो जी गाइस आप देख सकते हो मैंने ये आग लगा दी है, जिससे कि जो पार्ट है इसका प्लास्टिक का वो जल जाएगा और फिर हम नीचे से भी निकाल देंगे। ऐसा खेल मत करना कभी भी जिससे कि कोई नुकसान हो। तो ये मैं निकाल के दिखाता हूँ, वरना गैस वेल्डिंग वाला तो निकाल सकता था, वो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता था, वो इसको थोड़ा गलत भी कर देगा। तो ये निकल के गर्म करके दिखाते हैं आपको निकाल के। तो गाइस ये चीज़ चेक कर सकते हो, हम ये वाले स्प्रे से भैया निकाल रहे हैं। ये नीचे देख सकते हो इसका जो बुश है वो नीचे निकल रहा है, आप ये चेक कर सकते हो यहाँ पर। तो अब ये आसानी से निकल जाएगा और निकल भी रहा है। तो ये चेक कर सकते हो, लो देख सकते हो गाइस ये निकल गई है आराम से। और ये लो जी ठीक है, ये निकल चुकी है आराम से। ठीक है अब ये इसे निकाल के सही करते हैं, इसमें नया पार्ट डालेंगे, साफ़ करके ही डालेंगे हम। हमारे पास ये नया वाला पार्ट आ गया है, रॉयल एनफील्ड का ओरिजिनल पार्ट है। तो ये भी मैंने अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है अंदर से, ठीक है। तो अब मैं इसके अंदर लगाता हूँ फिर आपको